बहुत काफ़ी जनी ये पिछे जदोजहद होंगी है जी। कई बार परिवार घर वाले नहीं चाहते भी आह काम करे रखा साडा मुंडा बने वह बने है ना। ये मैं आपके शौक न ही आपके बलबूते की सारा काम से मास्टर दर्शन सिंह चित्रकार राजन तो उन्होंने ही मैं काम सीखे चित्रकारी स्टैचू लैन फिर मैं बाद दे विच पढ़ी है जो गुरद्वारा मेहतियाणा साहब काम करता सी ना तो उत्थे आ के मैं स्टैचू बनाने लग गया। ਵੀ ਘਰ ਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਯਾਰ ਛੱਡ ਤੂੰ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਲੈ ਇਹ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੈ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬਾਈ ਜੀ ਕਿੱਦਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਫੇਸ ਕਰਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮਿਲੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਹਮੇਸ਼ਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਚੈਲੇਂਜ ਹੀ ਕਬੂਲ ਕੀਤੇ ਕਾਮਯਾਬ ਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਔਰ ਆਪਦੇ ਬਲਬੂਤੇ 'ਤੇ ਕੀਤਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਤੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਤਰੱਕੀ ਦਿਸ ਗਈ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਪੈਰਾਂ ਦੇ ਥੱਲੇ ਛਾਲੇ ਉਹ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਹਰ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੇਰੇ ਕੰਮ ਹਰ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਹਰ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਐਂਕਰ ਹੈ ਇਹ ਬਾਈ ਜੀ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਹੈ ਇਹ ਵੀਡੀਓਗ੍ਰਾਫੀ ਕਰਦਾ ਹਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮਿਹਨਤ ਸੀਮੈਂਟ ਦੇ ਸਟੈਚੂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਬਣਾਉਂਦੇ ਅਸੀਂ ਕਾਰਬਨ ਫਾਈਬਰ ਦੇ ਬਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ। ਕਾਫੀ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਇਸੇ ਲਾਈਨ 'ਚ ਹੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਹੀ ਅਸੀਂ ਸਟੈਚੂ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਕਾਫੀ ਲਾਈਟ ਵੇਟ ਹੁੰਦੇ ਆ ਔਰ ਇਹ ਸਟਰੋਂਗ ਹੁੰਦੇ ਆ ਮਜ਼ਬੂਤ ਬਹੁਤ ਹੁੰਦੇ ਆ। ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਕਰੀਬਨ 5-6 ਹਜ਼ਾਰ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਕੇ ਲੱਖ ਡੇਢ ਲੱਖ ਰੁਪਈਏ ਤੱਕ ਦੀ ਸਟੈਚੂ ਵੀ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਜਦੋਂ ਸਟੈਚੂ ਤਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਪਾਂ ਲਾਈਫ ਜਿੱਦਾਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਲਾਈਫ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਸਟੈਚੂ ਦੀ ਲਾਈਫ ਹੁੰਦੀ ਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਬਣਿਆ ਰਹਿੰਦਾ? ਦੇਖੋ ਜੀ ਜੇ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਸਟੈਚੂ ਰੱਖਾਂਗੇ ਤਾਂ ਇਹਦੀ ਲਾਈਫ ਹੀ ਲਾਈਫ ਆ। 100 ਸਾਲ ਰੱਖ ਲਓ ਇਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਧੁੱਪ ਜੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਇਹਦਾ ਕਲਰ ਵਗੈਰਾ ਦਾ ਔਰ ਧੁੱਪ 'ਚ ਵੀ ਇਹ 50 ਸਾਲ ਇਹਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਸਾਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰਦੇ ਆ ਸਟੈਚੂ ਚਾਹੀਦਾ ਅਸੀਂ ਭੇਜ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਪੂਰੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਮੇਰੀ ਡਿਲੀਵਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਫ੍ਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋਈ ਐਕਸਟਰਾ ਚਾਰਜ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ। ਭਾਈ ਜੀ ਜੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਕੋਈ ਅਦਰ ਸਿਟੀ ਜਿੱਦਾਂ ਅਦਰ ਕੰਟਰੀ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਈਏ ਅਦਰ ਕੰਟਰੀ ਫੋਰਨ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆਪਣੇ ਸਟੈਚੂ ਗਏ ਆ ਕੋਈ? ਹਾਂਜੀ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਕੰਟੇਨਰ ਭੇਜਿਆ ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੋਈਅਸ ਕਸਬਾ ਹੈਗਾ ਓਕੇਨਾਗਨ ਵੈਲੀ ਘਾਟੀ ਹੈ ਉੱਥੇ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬੀ ਬਹੁਤ ਆ ਉੱਥੇ ਭਾਈ ਸੀਰਾ ਕਾਲੇਕਿਆਂ ਤੋਂ ਉਹਨੂੰ ਇੱਕ ਕੰਟੇਨਰ ਭੇਜਿਆ ਉੱਥੇ ਬਹੁਤ ਸਟੈਚੂ ਭੇਜੇ ਅਸੀਂ। ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਦਾਂ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਹੈ ਵੀ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਰੱਬ ਨੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਕਲਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਆਪਾਂ ਕਲਾ ਦੀ ਸਹੀ ਵਰਤੋਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹ ਆ ਵੀ ਮਾਣ ਕਰਨ ਵਾਲੀਆਂ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰੱਬ ਦੀ ਦਾਤ ਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮੈਂ ਐਵੇਂ ਹਵਾ ਕਰੀ ਜਾਂ ਮੈਂ ਆਹ ਬਣਾਉਣ ਉਹ ਗਲਤ ਹੈ। ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਮੈਂ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਹੋਰ ਵੀ ਕੋਈ ਆਰਟਿਸਟ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਦਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਕਾਪੀ ਨਾ ਕਰੋ ਕਿਸੇ ਦੀ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰੋ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰੋ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕਾਪੀ ਨਾ ਕਰੋ। ਜਦੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸਟੈਚੂ ਲੈਣ ਆਉਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੰਨ ਲਓ ਸਪੋਜ ਕਰ ਲਓ ਕਹਿਤਾ ਵੀ ਇਹ ਸਟੈਚੂ ਅਸੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣਾ ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਕੀ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲੋਂ ਮੰਨ ਲਓ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਇਹਦਾ ਰੇਟ ਮੰਨ ਲਓ ਮੈਕਸੀਮਮ 50,000 ਰੁਪਇਆ ਤਾਂ ਅਗਲੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਕਿ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਅਫੋਰਡ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ? ਬਹੁਤ ਸਮਾਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਮਟੀਰੀਅਲ ਵੀ ਲੱਗਦਾ ਸਾਡੇ 15-20 ਬੰਦੇ ਵੀ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਚੱਲਦੇ ਆ ਔਰ ਮੇਰਾ ਵੀ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਇੱਥੋਂ ਹੀ ਚੱਲਦਾ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਸਮਝ ਆਏ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਸਟੈਚੂ ਦੀ ਜਿਹੜਾ ਘਰੋਂ ਤੁਰ ਪਿਆ ਮੈਂ ਸਟੈਚੂ ਬਣਾਉਣਾ ਆਹ ਬਣਾਉਣਾ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਤੇ ਰੇਟ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਉਹਨੇ ਸਿਰਫ ਕਹਿਣਾ ਆਹ ਸਟੈਚੂ ਬਣਾਉਣਾ। ਆਪਦੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਆਪਦਾ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਘਰ ਬੈਠ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦਾ ਨਾ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਹੀ ਆ ਰੱਬ ਵੀ ਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਸਭ ਕੁਛ ਹੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦਾ ਸਿਟੀ ਹੈਡਲਾਈਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਗਗਨ ਸਮਾਤ। ਕਲਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਲਾ ਉਹ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੂੰਹੋਂ ਬੋਲੇ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਗੈਲ ਬ੍ਰਦਰ ਆਰਟ ਪੁਆਇੰਟ ਅਜਿਹੀ ਕਲਾ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਰੂਬਰੂ ਕਰਾਵਾਂਗੇ
जो मूहों कला बोलती है किदा एक पंजाब दे छोटे जे जिले छोटे जे पिंड बाई जी वालों स्टैचू तैयार किए जाते हैं तो एक बस कल जान फूकनी बाकी है होर मेरे हिसाब न कोई कसर जी बाकी नहीं है मूहों बोलते हैं ये स्टैचू बाई जी वालों जो तैयार किए जाते हैं वाकई मूहों बोलते हैं ये इंसान आ जिन्हों वालों सिद्धू मूसेवाले का स्टैचू भी तैयार किया गया हूँ उन्होंने वालों 61 ट्रैक्टर भी बनाया जाना तो आओ तो असं बाई जी मिलावांगे तो पूरी वीडियो किदा वो चीज़ तैयार करते हैं किहड़ा मटीरियल यूज करते हैं किदा ये कला का शौक पिया पूरी गलबात की है वो तो असं दिखावांगे ये तस्वीर तो कुछ तो देख ही रहे हो मेरे पिछे किदा ये बनाए हुए आ फौजी का पुतला तुसी देख सकते हो ये भगत सिंह का पुतला है ये शेर भी बने पे है कैमरामैन कहूँगा ये शेर बने पे जो प्रॉपर हले तैयार नहीं है ये बने पे है तो होर इधर जिहड़ियां वख वख तरह दी जिहड़े स्टैचू आ मूर्तियां बनाईयां गईयां बाई जी वालों बहुत वधिया जिहड़ा कला दा नमूना इन्हां दा वालों पेश जिहड़ा कीता गया एक वलखण जिहड़ी कला है वह लोगों सामने जिहड़े लैके आए है तो तुहानूं आओ असीं तुहानूं लैके चलदे आ बाई जी कोल ते पूरी गलबात तुहानूं असीं करांगे उहनां नाल किद्दां उहनां नूं ये शौक पिया तो अंदर थोनों असी जिहड़ा उन्हां दा अजायब घर एक बनया होया उत्थे भी तुहानूं असी लैके चलांगे किहड़ियां किहड़ियां चीज़ां बाई जी वालों तैयार कीतियां गईयां आओ तुहानूं असी लैके चलदे आ मिलाउणे आ इकबाल सिंह जी नाल। तो असी अज हुण वर्कशॉप दे विच आ गए हैं अजायब घर जिहड़ा बाई जी वालों बनाया गया उस दे असी अंदर हैं तस्वीरां तुसीं देख रहे हो कि जिहड़े बाई जी वालों स्टैचू तैयार किए गए आ तुहानूं तस्वीरां दिखा रहे हैं बाई जी साडे नाल मौजूद है इकबाल सिंह जी नाल असी गलबात करांगे बाई जी सति श्री अकाल जी बहुत बहुत तुहाडा स्वागत है सानूं समां देण लई साढ़े चैनल पर आने थोड़ा अं बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं सत श्रीकाल जी। हाँ जी मैं भी सिटी ऑनलाइन इतने अपने जी आया कहना हूँ तो बहुत बहुत मैं थोड़ा जिम्मे कहते धन्यवाद कर दें तुम इन्नी दूर साढ़े को चल के आए बाई जी कला की गल करिए कला वाकई सियाने भी ये गल कहते भी कला वह होंगी है जी मूहों बोलती है तुहाडी कला की असी गल करिए तो पूरे पंजाब च नहीं पूरे दुनिया के जिहड़े चर्चे तुहाडी कला दे तुसी अपनी कला दा लोहा मनवा चुके हो तो सारे आप दुनिया की गल करिए तुहाडे जिहड़े चर्चे है हुण बाई जी जिहड़ा काम कोई हुंदा कहिंदे तरीके हुंदे आ काम करन दे जे एक तो शौक हुंदा एक लालच हुंदा एक बंदा डंडे दे नाल काम करदा तो बाई जी फिर किस तरह भी तुसी ये डंडे ना सीखे जां तुहानूं ये शौक सी इहदे बारे जरूर दसो भी किद्दां मन दे विच ख्याल आया ये शौक नहीं सीखा मैं तो बहुत काफ़ी जानी ये पिछे जदोजहद होंगी है जी कई बार परिवारक घर वाले नहीं चाहते भी आह काम करे लगता साडा मुंडा आह बने वह बने है ना ये मैं आपदे शौक न ही आपदे बलबूते की सारा काम सीखा। अच्छा जे बाई जी हुण गल करिए सियाने ये गल अक्सर कहिंदे आ भी गुरु बिना ज्ञान जिहड़ा उह नहीं हुंदा इस लाइन दे विच जो तुसी इस लाइन दे विच आए सी किनूं तुसी अपना उस्ताद मानते हो जां जिहड़े काम दी तुसी सीखे हो किन्हां तों जिहड़ा काम तुसी सीखे हो? पहला मैं पेंटिंग दा काम करदा सी ऑयल पेंटिंग दा ते पेंटिंग दा काम मैं अपने मोगे तों सतनाम सिंह आर्टिस्ट उन्हां तों सीखा सी ते काफ़ी साडे टीचर सी इक गुरनाम सिंह जी ड्रैंग टीचर रामे तों उन्हां तों सीखा ते इक मेरे टीचर जी सीगे मास्टर दर्शन सिंह चित्रकार राजण तों उन्हां तों ही मैं काम सीखा चित्रकारी स्टैचू लाइन फिर मैं बाद दे विच पढ़ी है जो गुरद्वारा महतियाणा साहब काम करता सी ना तो उत्थे आके फिर मैं स्टैचू बनाउण लग गया सी। अच्छा बाई जी जिहड़ा मटीरियल दी हुण असीं गल करिए कई हुण तुसीं इहदे च कोई स्पैशल मटीरियल आंदा जां जिहड़ा आपां आम जिहड़े घरां दे विच वरतदे आं जिहड़ा मतलब सीमेंट हुंदा जां सरिया हुंदा ये उही मटीरियल आउंदा जां कोई वक्खरे तौर ते जिहड़ा स्टैचू वास्ते तुसीं मटीरियल अवेलेबल तुसीं करवाउंदे हो? सीमेंट दे स्टैचू नहीं असीं बनाउंदे असी कार्बन फाइबर दे बनाउने आ काफ़ी टाइम तो इस लाइन च ही काम करते हैं तो यही असी स्टैचू तैयार करते हैं काफ़ी लाइट वेट होंगे और ये स्ट्रोंग होंगे मजबूत बहुत होंगे और वाटर प्रूफ होंगे कोई दिक्कत नहीं उन्होंने किसी किस्म की। अच्छा जे बाई जी आप गल करिए हूँ पैसों की क्योंकि तुम स्टैचू तो बना रहे हो बहुत खूबसूरत है असं भी देख रहे हैं भी स्टैचू जो वाकई बहुत खूबसूरत रीज के नाल जो बनाने जो हम पैसों की गल करिए क्योंकि कोई भी इंसान मेहनत करता तो जे वो मेहनत का मुल ना मिले तो वह भी एक जड़ा धक्का आप कह दिए हों गया तो बाई जी बजट की आप गल करिए जे किसी ने किसी तरह का कोई स्टैचू बनाना हो किन्नी क रेंज तक जो तैयार कर दो कितों स्टार्टिंग कर दौ तो किन्ने तक जो हद तुम स्टैचू तैयार करके दें? देखो जी साढ़े को जो हाल बनाया काफ़ी स्टैचू मौजूद है असी हर एक अमीर तो अमीर गरीब तो गरीब का ध्यान रख के तैयार किया
और जिन्हियां साडे हाल तस्वीर पईआं सारियां देखण वास्ते इन्हां चों वेचदे नहीं असीं कोई वैसे हूँ असीं स्टाक करके रख दिंदे आ वेचदे नहीं गे तो यह साढ़े को तकरीबन 5-6 हज़ार तो शुरू हो के 1-1.5 लाख रुपये तक के स्टैचू भी है। अच्छा भाई जी कोई तुहानू जिंदा कोई ऑर्डर तुहानू दिंदा है कोई भी सानू इस तरीके की जिहड़ी चीज़ चाहिए है जां किसी दे कोई फोटो दिंदा असीं कोई यादगारी कोई बनानी है जदों फिर तुसीं उह तस्वीर नू देख के उहदे अकॉर्डिंग बनाने आ जां कुछ अपने कोलों भी विच तुसीं नवां ऐड करदे हो? देखो जी माड़ा मोटा आपदे कोलों भी सैट करना पैंदा चीरी क्योंकि स्टैचू की लाइफ भी बनानी है और दी लौंग लाइफ चले इनू दिक्कत ना आए इनू किदां सफाई करनी है सफाई का भी ध्यान रखना है और दे वेच कोई कीट पतंगा ना कोई किरली वगैरह ना बड़े वह भी ध्यान रखना सानू थोड़ा जिहा करना पैंदा। भाई जी जे हुण वैलिडिटी की गल करिए किसी कोई चीज़ आप अक्सर लैने एक वैलिडिटी होंगी है भी इन्ने टाइम बाद ये चीज़ जी एक्सपायर हो जानी है चीज़ खराब हो जानी है आप जो स्टैचू तैयार करते हैं तो इन्हों की आप लाइफ जिदा तुम गल कर रहे हो लाइफ की गल करिए कि स्टैचू की लाइफ होंगी है भी जोड़ा ये इदा ही बनया रहा? देखो जी जे तो असं इन स्टैचू रखा तो यदि लाइफ ही लाइफ है 100 साल रख लो इन कुछ नहीं होंगे धुप्प जे सू ध्यान रखना पैंता यदा कलर वगैरह का और धुप्प च भी 50 साल इन कुछ नहीं वधिया लाइफ। तो भाई जी हुण करके तुहानू किसी ने मिलना होवे तुसीं इत्थे किन्ना टाइम अवेलेबल होंगे तुहाडा कंटैक्ट नंबर वगैरह जे किसी ने तुहाडे तों कोई वक्खरा स्टैचू बनाना होवे आर्डर तुहानू देना होवे किद्दां तुहाडे नाल कंटैक्ट जिहड़ा बंदा कर सकदा? देखो जी वह तो आर्टिस्ट इकबाल सिंह गिल तुसीं गूगल पर सर्च कर लो फेसबुक पर कर लो इंस्टाग्राम पर कर लो मेरा नंबर निकल आउंदा जिहनूं लोड़ आ उह सर्च करके आप ही मैनूं फोन कर लैंदा मिल लैंदा कोई दिक्कत वाली गल नहीं। बाकी अजक जमाना यह जी मेरे को तकरीबन मेरे 70% 80% जो कस्टमर आ गाहक उन्होंने फोन से ही रबता हों जी मैं मिलता नहीं गा क्योंकि समय है नहीं किसी को सूँ फोन करते आ स्टैचू चाहिए असं भेज दें और पूरे पंजाब मेरी डिलीवरी है जी फ्री है मैं कोई एक्सट्रा चार्ज नहीं लेंदा और जो होर स्टेट है मतलब जिमें हरियाणा हो गया हिमाचल हो गया राजस्थान हो गया इतने थोड़े घने चार्ज लेने स्टैचू भेज दें बना भी दें तकरीबन काफ़ी मतलब इदा के है जोड़े बड़े बड़े काम साढ़े को चलते है तो असी उन्होंने हले तक मिले नहीं गए फोन पर चले। भाई जी जे आप गल करिए कोई अदर सिटी जिदा अदर कंट्री आप कह दिए अदर कंट्री फॉरन देश के दे भी अपने स्टैचू गए है कोई? हाँ जी हुण आपां एक कंटेनर भेजा कनेडा दे विच सोईस कस्बा हैगा ओके नागन वैली घाटी है उत्थे अपने पंजाबी बहुत आ उत्थे भाई सीरा कालेकियां तो उन्हें एक कंटेनर भेजा उत्थे भी बहुत स्टैचू भेजे असीं जे किसी नूं कनेडा दे स्टैचुआं की लोड़ है तो भाई सीरे नाल संपर्क कर सकदा साथ उहदा कंटैक्ट नंबर लै लिओ तो उत्थे भी स्टैचू मिल जाए। बाकी इंग्लैंड दे विच भी हैगा अपना छोटा भाई जगतार सिंह गिल तो इंग्लैंड दे विच यूके दे विच उहदे कोलों भी स्टैचू मिल जाए। अच्छा भाई जी हुण आपां गल करदे आं जदों स्टैचू अपना कितें बाहरले देश विच जांदा है जां कितें अपना स्टैचू तुहाडा बनाया स्टैचू लगता है तो थल्ले एक नाम प्लेट लिखी हुंदी है इकबाल सिंह जी गिल गिल ब्रदर आर्ट पॉइंट तो लोगों वालों जिहड़ा फिर तुहानूं फोन आउंदा उस चीज़ की प्रशंसा की जाती है जिदा हुण आपां सिद्धू मूसेवाले दे स्टैचू की गल कर लगे तो लोगों वालों तुहानूं काफ़ी फोन कॉल भी आए होणगे तुहाडी हर एक जिहड़ी चीज़ की स्टैचू की प्रशंसा लोगों वालों की जाती है तो भाई जी जदों फिर प्रशंसा होंदी है उदों किस तरह का तुहानूं महसूस हुंदा जां आपदे आप ते माण महसूस हुंदा जां तुसीं जिहड़े इन्ने टाइम की मेहनत है उहदे तुहानूं किदां मतलब महसूस हुंदा? जो तो इदा तो होंगे ही है भी आपां नूं रब ने परमात्मा ने कला दिती है आपां कला की सही वरतों कर रहे हैं काम कर रहे हैं तो बाकी ये चीज़ा यह भी माण करन लगियां तो होंगे रब की दात आ परमात्मा की मैं एवं हवा करी जाऊँ मैं आह बनाउणा वो गलत है तो फिर भी मैं ये कहना जिहड़े होर भी कोई आर्टिस्ट काम करदे उन्हां नूं भी ये दिना कहना भी तुसीं कॉपी ना करो किसी की अपना काम करो हमेशा अपना काम करो किसी की कॉपी ना करो। जदों तुहाडे कोल कोई स्टैचू लैण आउंदा तुसीं मन लो सपोज कर लो कहता भी ये स्टैचू असीं लैके जाना इहदा रेट की आ तुहाडे वल्लों मन लो दस्सिया जांदा भी इहदा रेट मन लो मैक्सीम 50,000 रुपया तो अगले वल्लों यह गल कही नहीं ये तो बहुत ज़्यादा ये तो असीं अफोर्ड नहीं कर सकते बहुत ज़्यादा तो भाई जी जिहड़ी उहदे पिछे मेहनत हुंदी है स्टैचू की मेहनत हुंदी है किन्ना समां लग जांदा फिर उहनूं इदां दा स्टैचू बनाउण ते तुहानूं? जी बहुत समा लग जाता मटीरियल भी लगता साढ़े 15-20 बंदे भी काम करते उन्होंने चुल्हे भी इतों ही चलते हैं और मेरा भी सारा परिवार इतों ही चलता है और दूसरी गल है जी जिहड़ा बंदे नूं समझ आए चीज़ की स्टैचू की जिहड़ा घरों तुर पिया मैं स्टैचू बनाउणा आह बनाउणा उन्हें सानूं अज तक कित रेट नहीं पुछिया उन्हें सिर्फ कहना आह स्टैचू बनाउणा और रेट जिदा कई बार हुंदा अगला कहिंदा आपां पुछीए तुसीं अपने जे
हिसाब च है तो ले लेंगे पूरी। अच्छा भाई जी, एक हुण नाम की गल करके गैल ब्रदर आर्ट पॉइंट इकबाल सिंह जी गैल, एक पंजाब दे विच कह दईए पूरी दुनिया की आप गल कर लगे तो पूरी दुनिया विच बन गया इकबाल सिंह गैल, गैल ब्रदर आर्ट पॉइंट का एक नाम बनया होया जिहड़ा भाई जी अज दे समें च ना बनया। किन्ना क संघर्ष रहा इस दे पिछे, किन्ना क समा इंतजार करना पिया जिहड़े मुकाम ते तुसीं अज खड़े हो, किन्ने जिहड़ा टाइम का फल सबर का फल आप कह दईए तुहानूं अज मिलिया, किन्ना क संघर्ष रहा, किन्ने क मुश्किलों के दौर विचों तुहानूं गुजरना पिया। कहिंदा किसी ने आख्या कहिंदा तैनूं मेरी तरक्की दिस गई जिहड़े मेरे पैरां दे थले छाले उह नहीं दिसी। हर काम दे विच, मैं नहीं कहिंदा मेरे काम दे विच, हर दुनिया का हर काम, तुसीं एंकर है ये भाई जी, कैमरामैन है ये, वीडियोग्राफी करदा, हर दे पिछे मेहनत, चंगा काम करांगे और मेहनत नूं बरकरार रखांगे तुसीं जिंदगी च कदे भी मतलब ये नहीं भी धोखा नहीं खांदे और कदे भी तुसीं फेल नहीं हुंदे जे मेहनत करोगे। सारा कुछ मेहनत नाल आ, मेहनत दे विच इन्ना सुकून आ भी तुसीं सोच ही नहीं सकते। आपदे काम करके जिहड़ा बंदा आपदी मेहनत करके आपदा काम करके शाम नूं घरे बैठ के रोटी खांदा ना, उहदे अंदर सारा कुछ ही, रब भी आ, परमात्मा दी सब कुछ ही उहदे अंदर है, ते उदों वड्डा सुकून कितें भी नहीं मिल सकता गा। भला तुसीं सोने दे महल च रह पो ते सोने दीआं चीज़ां खाण लग जाओ, सोने दे भांड्यां दे विच तुसीं बर्तनां दे विच खाने खाण लग जाओ, जिहड़ा आपदी मेहनत च सुकून आ उह कितें भी नहीं मिलदा। अच्छा भाई जी, जदों असीं किसे काम दी जिहड़ी शुरुआत उह करदे हां, किसी भी काम दी असीं शुरुआत है ना करदे हां, तां कई आपां ठेठ पंजाबी च कहते कि लत्तां खिच्चण वाले बहुत हुंदे आ, ਅਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੋਊਗਾ ਯਾਰ ਇਕਬਾਲ ਤੂੰ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਵੜ ਗਿਆ ਯਾਰ, ਇਹ ਕਿਹੜੇ ਕੰਮ ਫੜ ਲਏ, ਕੋਈ ਪੁਤਲੇ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਫਿਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਫੇਸ ਕਰਨੇ ਪਏ ਹੋਣਗੇ, ਜਾਂ ਅਕਸਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿਰੋਧ ਕਰਦੇ ਆ, ਖਾਸ ਕਰ ਵੀ ਘਰ ਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕਹਿਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਯਾਰ ਛੱਡ ਤੂੰ ਕੋਈ ਚੰਗੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰ ਲੈ, ਇਹ ਕੋਈ ਕੰਮ ਹੈ, ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਬਾਈ ਜੀ ਕਿੱਦਾਂ ਫਿਰ ਉਹ ਫੇਸ ਕਰਨ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਮਿਲੀਆਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ? ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਚੈਲੇਂਜ ਹੀ ਕਬੂਲ ਕੀਤੇ, ਕਾਮਯਾਬ ਹੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਹੋਇਆ। ਮੈਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਨਵਾਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਔਰ ਆਪਦੇ ਬਲਬੂਤੇ 'ਤੇ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਪਿੱਛੇ ਬੋਲਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ, ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮੰਨੀ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਦੇ ਦਿਮਾਗ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕੀਤਾ। ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਮੇਰੀਆਂ ਕਾਪੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਮੇਰੀ ਰੀਸ ਕੀਤੀ, ਪਰ ਜੋ ਮੈਂ ਹਾਂ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਕਲਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਰੱਬ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੀ ਰਹਿਣੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਕੋਈ ਖੋਹ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਗਾ। ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਤਾਂ ਇਹ ਹੈ ਵੀ ਚਲੋ ਜਿੰਨੀ ਕੁ ਯੋਗਾ ਕੋਈ ਹੈਗਾ ਉਹ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ। ਸੋ ਦੋਸਤੋ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਸਨ ਸਰਦਾਰ ਇਕਬਾਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਗਿੱਲ, ਗੈਲ ਬ੍ਰਦਰ ਆਰਟ ਪੁਆਇੰਟ ਦੇ ਓਨਰ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵੱਲੋਂ ਸਟੈਚੂ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਬਾ ਕਮਾਲ ਸਟੈਚੂ ਜਿਹੜੇ ਬਣਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹੈ, ਇੱਕ ਜਾਨ ਫੂਕਣੀ ਬਾਕੀ ਹੈ, ਬਾਕੀ ਕੋਈ ਕਸਰ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ। ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਜੇ ਸਟੈਚੂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਬਣਾਉਣਾ, ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਸਟੈਚੂ ਬਣਾਉਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦਾ ਸ਼ਿੰਗਾਰ ਬਣਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬਾਈ ਜੀ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਯਾਦ ਰੱਖੋ, ਗੈਲ ਬ੍ਰਦਰ ਆਰਟ ਪੁਆਇੰਟ ਮਾਣੂਕੇ ਗਿੱਲ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਮੋਗੇ ਦਾ ਪਿੰਡ ਹੈ, ਅਤੇ ਇਤਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਜਿੱਦਾਂ ਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਕੋਈ ਔਡਰ ਹੋਊਗਾ ਇਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਜਾਊਗਾ। ਡਿਲੀਵਰੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਡਿਲੀਵਰੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ, ਫਰੀ ਆਫ ਕੋਸਟ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਦਾ ਸਿਟੀ ਹੈਡਲਾਈਨ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਦੋਸਤ ਗਗਨ ਸਮਾਧ, ਨਾਲ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਪ੍ਰਿੰਸ।